नमस्कार दोस्तों, आज हम लोग बात करने वाले हैं आरआरबी टाइपिंग टेस्ट के रिगार्डिंग। तो आने वाले टाइम में आपका ग्रेजुएशन लेवल का टाइपिंग होने का संभावना है, जो कि अक्टूबर मंथ में हो सकता है, सितंबर मंथ में आपका रिजल्ट आने का एक्सपेक्टेशन है। तो आज हम लोग बात करते हैं टाइपिंग टेस्ट के रिगार्डिंग क्या कंप्लीट इन्फॉर्मेशन होती है। तो चलिए हम लोग शुरू करते हैं। सबसे पहले आपका सीबीटी 1 होता है, फिर सीबीटी 2 होता है और उसके बाद बारी आती है आपकी टाइपिंग टेस्ट की। फिर हम आगे बात करें तो जो आरआरबी एनटीपीसी का टाइपिंग नेचर होता है, आपको सिर्फ क्वालिफाइंग ही नेचर का होता है, इसका कोई मार्क्स वगैरह ऐड नहीं होता है। तो ये चीज़ें आपको जानना जरूरी है। और आपका जो सीबीटी 2 में रिजल्ट आएगा, जितनी आपके टोटल पोस्ट आई हुई है, जितनी टोटल वैकेंसी है, उसका 8 गुना टाइपिंग टेस्ट के लिए ये लोग क्वालिफाई करवाएंगे। अब हम आगे बढ़ते हैं, किन किन पोस्टों के लिए टाइपिंग टेस्ट जरूरी होता है। ग्रेजुएट लेवल पर हम बात करें तो दो पोस्टों के लिए जरूरी होता है। सबसे पहली पोस्ट है सीनियर क्लर्क कम टाइपिस्ट और दूसरी पोस्ट है जूनियर अकाउंट असिस्टेंट कम टाइपिस्ट। फिर हम अगर हम आगे बात करें तो अंडर ग्रेजुएट के लिए भी दो पोस्टें होती हैं। पहली पोस्ट होती है जूनियर क्लर्क कम टाइपिस्ट और दूसरी पोस्ट होती है अकाउंट क्लर्क कम टाइपिस्ट। अब हम आगे अगर बात करें तो मैंने आपको पहले ही बताया कि सीबीटी 2 के बाद ही आपका टाइपिंग होता है और उसे मैंडेटरी टू पास होता है, मतलब आपको पास करना जरूरी होता है। अगर आप इसको डिस्क्वालीफाई कर गए तो आपको कोई भी टाइपिंग पोस्ट अलॉट नहीं होगी, चाहे आपका जितना भी नंबर हो। इस चीज का विशेष ध्यान दें। अब हम आगे बात करते हैं कि टाइपिंग टेस्ट जब आप एग्जाम हॉल में बैठते हैं तो कैसे होता है। सबसे पहले आपका 1 मिनट का वार्म अप होता है, फिर आपको 30 सेकंड का ब्रेक मिलता है, फिर 10 मिनट की आपकी एक्चुअल टाइपिंग वहाँ पे होती है। जो रियल टाइपिंग होती है वो 10 ही मिनट की होती है और यही होती है जो एक्चुअल टेस्ट आप इसे बोल सकते हैं। फिर हम आगे बात करें, मैंने आपको बताया 1 मिनट की वार्म अप टाइपिंग होती है, 30 मिनट फिर आपका रेस्ट रहता है और जो मेन टाइपिंग होती है वो आपकी 10 मिनट ही होती है। अब आगे बात करें, इंग्लिश लैंग्वेज में अगर आप टाइपिंग कर रहे हैं तो आप नॉर्मल इंग्लिश में ही करेंगे। फिर अगर हिंदी में आप टाइपिंग कर रहे हैं, हिंदी के लिए दो फॉन्ट होती है, पहली होती है कुर्ती देव और दूसरी होती है मंगल। फॉर्म भरते टाइम पे आपको ऑप्शंस आते हैं ऐसे करके, और उसमें आपको चुनना होता है कि आपको इंग्लिश में टाइपिंग देना है या हिंदी में टाइपिंग देना है। तो उसी के अकॉर्डिंग आपका लास्ट टाइम पे होता है। और लास्ट टाइम पे इस बार तो 2024 वाली वैकेंसी में आप अपना लैंग्वेज सेलेक्ट करने के लिए फिर से एक बार ओपन हुआ था कि इसमें आप अपना लैंग्वेज सेलेक्ट कर सकते हैं कि आप हिंदी में टाइपिंग देना चाहते हैं या आप अंग्रेजी में टाइपिंग देना चाहते हैं। तो इसके लिए आपको डरने की कोई ज़रूरत नहीं है, आपके भी टाइम पे लैंग्वेज का ऑप्शन फिर से ओपन हो सकता है। फिर अब हम बात करें कि आपकी टाइपिंग स्पीड क्या होनी चाहिए, मिनिमम कितने वर्ड्स आपको टाइप करने होते हैं। तो इंग्लिश में आपको मिनिमम 300 वर्ड्स आपको टाइप करने होते हैं और हिंदी में आपको 250 वर्ड्स टाइप करने होते हैं। इसका मतलब आपको इंग्लिश में 30 वर्ड प्रति मिनट और हिंदी में 25 वर्ड प्रति मिनट टाइपिंग की जरूरत होती है। अब हम आगे चलते हैं, इरर कैसे क्या इरर काउंट होता है। अगर आप कोई फुल मिस्टेक कर रहे हैं तो वो एक इरर काउंट होगा, अगर आप कोई हाफ मिस्टेक कर रहे हैं तो वो 0.5 मतलब 1/2 इरर काउंट होगा। और पूरे आपकी 100% टाइपिंग में 5% इरर इग्नोर रहेगा, मीन्स आप 5% गलतियां इसमें कर सकते हैं। अब फुल मिस्टेक किसको काउंट होगा, अगर आप कोई गलत वर्ड टाइप कर रहे हैं, कोई वर्ड छोड़ दे रहे हैं, कोई एक्स्ट्रा वर्ड टाइप कर दे रहे हैं, तो वो आपका फुल मिस्टेक काउंट हो जाएगा। और हाफ मिस्टेक कैसे काउंट होगा, अगर आप गलती से स्पेस दे दे रहे हैं, कोई अक्षर कैपिटल है आप उसको स्मॉल कर दे रहे हैं, कोई स्मॉल है आप उसको कैपिटल कर दे रहे हैं, कोई विराम चिन्ह की गलती कर दे रहे हैं, तो वो आपका हाफ मिस्टेक काउंट हो जाएगा। अब 5% इरर जो आपका इग्नोर है, ये क्या होता है, अगर आपने 100% टाइपिंग की हुई है, उसमें से आपका 5% इरर घटाने के बाद ही जो वर्ड्स बचेंगे उस पे ही आपका नेट वर्ड पर मिनट की स्पीड निकाली जाएगी। अब हम आगे इसको समझते हैं। मैंने आपको बताया कि कोई शब्द छोड़ना, कोई गलत शब्द लिखना, अतिरिक्त शब्द जोड़ना,
स्पेलिंग की गलती करना, ये आपका फुल मिस्टेक काउंट होगा। और स्पेस की गलती करना, कैपिटलाइजेशन की गलती करना, विराम चिन्ह की गलती करना और शब्दों के क्रम को उलटना, ये सब आपका हाफ मिस्टेक माना जाएगा। अब इसमें आप देख सकते हैं कि जैसे रेलवे बोर्ड में स्पेस नहीं है, आपने रेलवे बोर्ड में स्पेस कर दिया। इंडिया, ये आई स्मॉल है, आपने इसको कैपिटल कर दिया। स्पीड, एक्यूरेसी, अब स्पीड लिखा है आपने, एक्यूरेसी ये रॉन्ग पंक्चुएशन का टाइपिंग कर दिया। अब शब्दों का क्रम ही आप उलट दिए, स्पीड ट्रेन लिखा है, ट्रेन स्पीड कर दिए, तो ये चीज़ें आपका हाफ मिस्टेक काउंट हो जाएगा। उसी प्रकार से आप फुल मिस्टेक भी देख सकते हैं। इंडियन नेटवर्क को रेलवे, आपने इंडियन नेटवर्क लिख दिया, रेलवे छोड़ दिया। टाइपिंग स्किल टेस्ट, आपने टाइपिंग स्पीड टेस्ट लिख दिया। ये एग्जाम्पल है और ये आप इसको देख सकते हैं। फिर अब हम आगे बात करें, आपका नेट वर्ड पर मिनट कैसे निकलेगा। सबसे पहले आपने टोटल वर्ड्स कितने टाइप किए हैं, उसमें से फाइनल मिस्टेक इनटू 10 और पूरे को टोटल टाइम मीन्स 10 मिनट से आप डिविजिबल कर देंगे तो आपका नेट वर्ड पर मिनट की स्पीड निकल जाएगी। इसमें लिखा है स्टेप 1 में आपका टोटल मिस्टेक आपका कैसे निकलेगा, जो आपका फुल मिस्टेक है और हाफ मिस्टेक का आधा, दोनों को जोड़ के आपका टोटल मिस्टेक निकलेगा। और फाइनल मिस्टेक आपका कैसे निकलेगा, जितना आपका टोटल मिस्टेक है उसमें से आपके टोटल टाइप वर्ड का 5% उसमें से घटाने के बाद जो निकलेगा वही आपका फाइनल मिस्टेक होगा। इसको हम आगे देखते हैं। सपोज आपने 400 वर्ड टाइप किए, उसमें से आपने 15 फुल मिस्टेक किए, हाफ मिस्टेक आपने 10 किए, आपने 10 हाफ मिस्टेक किए हैं, लेकिन वो 5 फुल मिस्टेक माना जाएगा। इसके बाद देखिए 15 आपका फुल मिस्टेक, 10 हाफ मिस्टेक, उसका आधा 5, तो टोटल जो आपका मिस्टेक हुआ वो 20 आपका मिस्टेक हो गया। अब आपने 400 वर्ड टाइप किए हुए हैं, उसमें का मगर 5% जो इरर हमको इग्नोर करना है वो निकालेंगे तो 20 वर्ड्स आपका इरर फ्री होगा। अब आपने 20 वर्ड्स इरर किए हैं और 20 वर्ड्स आपका इरर फ्री है, तो मीन्स अब जब हम फाइनल मिस्टेक निकालने चलेंगे तो 20 में से जब 20 घटाएंगे तो आपका 0 मिस्टेक निकलेगा। फिर अब जब हम नेट स्पीड निकालेंगे तो टोटल वर्ड्स जो हैं हमारे 400 हैं, उसमें से फाइनल मिस्टेक घटाएंगे और 10 को भाग देंगे तो हमारा 40 वर्ड पर मिनट स्पीड आ जाएगा, जो कि रिजल्ट क्वालिफाइड हो जाएगा, क्योंकि हमको 30 वर्ड पर मिनट की ही स्पीड चाहिए होती है। आशा है कि आपको ये जो डाटा दिया हुआ है, ये चीज़ें आपको अच्छे से समझ आई होंगी। आप इसको एक बार दोबारा देखेंगे, आपको अगर नहीं समझ में आया होगा, जो पिछली स्लाइड लगी हुई है, इससे आप कनेक्ट करके ये चीज़ें देखेंगे तो आपको निश्चित रूप से समझ में आने वाला होगा। अब यही सेम चीज़ें आपकी हिंदी टाइपिंग के लिए होंगी। आप इसको देख सकते हैं, जो बच्चे हिंदी में टाइपिंग करेंगे। आगे बात करते हैं। सबसे बड़ी बात इसमें आपका कैन बी यूज बैक स्पेस। बैक स्पेस का क्या नियम होता है, इसमें बैक स्पेस अलाउड नहीं होती है। आपका कोई भी बैक स्पेस इसमें काम नहीं करेगा। अगर कोई गलती होती है तो आप उसको दोबारा सुधार नहीं सकते हैं। एक बार ही अगर आप टाइप कर दिए तो वो आप टाइप कर दिए, वो आपकी फाइनल टाइपिंग होगी। दोबारा आपको बैक स्पेस अलाउड नहीं होगा, बैक स्पेस काम ही नहीं करेगा। इस चीज़ का आप लोग विशेष ध्यान रखेंगे। यही चीज़ है जो आरआरबी एनटीपीसी की टाइपिंग को सबसे हार्ड बना देती है। अब हम आगे बात करते हैं। कैन वी राइट रीराइट द पैसेज, हम अगर पैसेज को दोबारा टाइप कर सकते हैं। हाँ, आप बिल्कुल पैसेज को दोबारा टाइप कर सकते हैं। जब आप पूरा पैसेज टाइप कर लें, आपके पास टाइम बचा हुआ है, तो आप एंटर की दबा के पैसेज को दोबारा टाइप कर सकते हैं। अगर आप पैसेज दोबारा टाइप करते हैं तो आप का टाइपिंग पास होने का जो पॉसिबिलिटी है वो ज़्यादा हो जाता है। अगर आपने पहली बार टाइप करने में ज़्यादा गलतियाँ कर दी हैं, नेक्स्ट टाइम आपने टाइप किया उसमें कम गलतियाँ की हैं, तो आपका टाइपिंग पास होने के लिए जो पॉसिबिलिटी है वो निश्चित रूप से ज़्यादा से ज़्यादा ही हो जाएगी। अब जो चीज़ें हमको नहीं करनी है, सबसे पहले आपको बहुत तेज नहीं भागना है। अपना दिमाग हर एक चीज़ कंसंट्रेट करके आपको एग्जामिनेशन हॉल में टाइपिंग करनी है। ये नहीं आपको
स्क्रीन और कीबोर्ड मिला, आप लगातार टाइपिंग करते हुए जा रहे हैं। अगर आप बहुत तेज स्पीड में टाइपिंग करेंगे, निश्चित रूप से ही आपकी गलतियाँ होंगी। आपको एकदम थम के, एकदम कंसंट्रेट होके, माइंड को एकदम काम करके आपको टाइपिंग वहाँ पे करनी है। अब टाइपिंग करते समय इस बात का ज़रूर ध्यान दें कि उसमें आपको टाइपिंग के आगे वाली लाइन को खुद ही देखना होता है। अगर आप कोई भी लाइन मिस कर देते हैं, अगर आप सपोज़ मान लीजिए पूरी लाइन मिस कर दिए, तो वो आपकी पूरी फुल मिस्टेक काउंट हो जाएगी। तो इसके लिए आपको अपने माइंड को पूरा कंसंट्रेट करना है कि नेक्स्ट लाइन क्या होती है, और ये चीज़ें तभी हो पाएँगी जब आप अपने माइंड को कंसंट्रेट और पूरा एकदम बिना घबराहट के साथ काम तरीके से रहेंगे, तभी आपकी टाइपिंग अच्छे से हो पाएगी। और दूसरी चीज़, बार-बार कीबोर्ड की तरफ देखना, ये चीज़ आपकी स्पीड को कम करेगी। आप जब प्रैक्टिस करें, तो आप स्क्रीन को देखें बार-बार। जब आप घर पे प्रैक्टिस करें, तो आप अपने स्क्रीन को देखें, कीबोर्ड को आप बार-बार ना देखें। ये छोटी-छोटी चीज़ें हैं जो आपके टाइपिंग स्पीड को कम कर देंगी, और फिर वही एग्ज़ामिनेशन हॉल में आपकी गड़बड़ी हो जाएगी। दूसरी चीज़, अगर आपका कोई वर्ड गलत भी हो जाता है, तो उस पे ध्यान भटका के आपको वहीं पे रुक नहीं जाना है। आपको उस चीज़ को इग्नोर करके आगे वाले आने वाले शब्द को सही करना है। इस चीज़ का भी विशेष ध्यान आपको रखना है। अब हम आगे बात करते हैं कि हम डेली प्रैक्टिस कैसे करें। अब आप ये नहीं लगातार आप डेढ़ डेढ़ घंटे, 2-2 घंटे प्रैक्टिस करते हुए जा रहे हैं। अब आप 10-10 मिनट का, सपोज़ सुबह उठे, आप 10 मिनट का 3 सेट मार लिए, आप थोड़ी देर गैप किए, थोड़ा अपना अलग से पढ़ाई किए। दोपहर हुआ, दोपहर को आप 3 सेट कर लिए। फिर शाम हुई, शाम को आप 2-3 सेट कर लिए, और सोते समय से 1-2 सेट पहले कर लिए। इतना मोस्ट सफिशिएंट होता है अगर आपकी टाइपिंग स्पीड अच्छी है तो। फर्स्ट ऑफ ऑल, आप कीबोर्ड पर अपनी जो फिंगर होती है, उसको सटीकता से बिठाने का प्रयास करें। बार-बार गलतियाँ ना हो, आपको हड़बड़ाहट ना हो, घबराहट ना हो। ये सब चीज़ें आप अपने घर पे ही, अपने रूम पे ही, आप अगर कोई टाइपिंग सेंटर ज्वाइन किए हों वहाँ पे, ये सब चीज़ें अपने आप को एकदम से ख़त्म करके जाना है। आपको वहाँ जाना है तो एकदम आपकी एक्चुअल टाइपिंग बेस्ट तरीके से होनी चाहिए। आपको किसी प्रकार की घबराहट वगैरह ये सब चीज़ों का सामना ना करना पड़े। अब एग्जामिनेशन हॉल में आप गए, तो सबसे पहले आपको एक काम करना है, अपना कीबोर्ड चेक कर लेना है। कीबोर्ड अच्छे से काम कर रहा है या नहीं कर रहा है। दूसरी चीज़, अपनी चेयर चेक कर लेना है, क्योंकि आपका सिटिंग पोस्चर ही आपकी टाइपिंग स्पीड और एक्यूरेसी को मेंटेन करता है। और तीसरी चीज़, आपको एग्जामिनेशन हॉल में काम रहना है। ये नहीं आप वहाँ पे गए, बच्चों से बात कर रहे हैं, ये बगल क्या होगा, कैसे होगा, ये सब चीज़ें आपको नहीं करनी। आप अपने जो आपका सीट अलॉट हुआ है, आप उस पे जाइए, आराम से बैठिए, अपना कीबोर्ड देखिए, अपना सिटिंग पोस्चर सही करिए, और एकदम आराम से बैठ के एकदम काम तरीके से अपनी टाइपिंग को देने में अपना मन को शांत करके बैठे रहिए। फिर अब बात आती है कि टाइपिंग टेस्ट का मार्क्स जुड़ते हैं। मैंने आपको पहले ही बताया, टाइपिंग टेस्ट के कोई मार्क्स नहीं जुड़ते हैं। बैक स्पेस लगा के आप कोई भी गलतियां सुधार नहीं सकते, क्योंकि बैक स्पेस इसमें लॉक होता है। पैराग्राफ खत्म होने पर परीक्षा रुकती नहीं है। पैराग्राफ खत्म होने पर आप दोबारा पैराग्राफ टाइप कर सकते हैं। अब एक पैराग्राफ को एक ही बार टाइप करना है, ये चीज़ें सिर्फ एसएससी में ही होती हैं। रेलवे में आप एक पैराग्राफ को 2 बार टाइप कर सकते हैं। रेलवे में, आरआरबी, एनटीपीसी में टाइपिंग टेस्ट केवल क्वालिफाइंग नेचर का होता है, और मेरिट सीबीटी 2 के मार्क्स बेसिस पे ही बनती है। बैक स्पेस और डिलीट कीज ये पूरी तरह से डिसेबल रहती हैं। पैराग्राफ खत्म होने पर आप रीटाइपिंग कर सकते हैं, और 5% अशुद्धियाँ आपकी माफ होती हैं, मतलब 5% एरर इग्नोर होते हैं। मैंने आपको पहले ही काउंट करके बताया कि कैसे आपका एरर क्या कैसे काउंट होता है। ये कुछ चीज़ें हैं जो बार बार बच्चों द्वारा बार बार क्वेश्चन पूछा जाता है, तो ये इस चीज़ को आप अपना पढ़ के आपके अकॉर्डिंग कौन सा क्वेश्चन आंसर आपको चाहिए, इस चीज़ को आप देख सकते हैं। अब हम बात करें कि कैसे हम प्रैक्टिस करके लास्ट टाइम में अपने टाइपिंग को हम इम्प्रूव कर सकते हैं, और कौन कौन से ऐसे सॉफ्टवेयर हैं जो आपको टाइपिंग स्पीड बढ़ाने में आपकी मदद कर सकते हैं। आपको पता होगा, एक तो मोस्ट फेमस है सोनी। मैंने 3 टाइपिंग पे दिया था। एक सोनी टाइपिंग, टी4 टाइपिंग, दूसरा एआर टाइपिंग, और तीसरा जिस पे मैंने बहुत ज़्यादा टाइपिंग की प्रैक्टिस की हुई है, वो है
RKC नवादा। ये टाइपिंग टेस्ट है। AR पे भी आपको पेड ही टाइपिंग मिलेगी। सोनी फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाता है, कहीं से भी आप इंस्टॉल कर सकते हैं। लेकिन जिस पे मैंने सबसे ज़्यादा प्रैक्टिस की हुई है वो है RKC नवादा। इस पे आप टाइपिंग टेस्ट के लिए 99 या 150 ऐसे कुछ करके सब्सक्रिप्शन है, आप इस पे ले करके अपनी टाइपिंग स्पीड को अच्छे से इम्प्रूव करके अपनी टाइपिंग टेस्ट दे सकते हैं। इस पे क्या है कि आपका जो टाइपिंग स्पीड है, एरर है, क्या कैसे है, सारा का कैटेगराइजेशन होता है। और अच्छे से ये आपको पैराग्राफ एकदम एग्जामिनेशन हॉल जैसा और रेलवे के जैसा आपको पैसेज, ये सारी चीज़ें अवेलेबल करवाता है। आप इस पे टाइपिंग का सब्सक्रिप्शन ले करके अच्छे से टाइपिंग दे सकते हैं, क्योंकि मैंने RKC नवादा पर लगभग 3 महीने प्रैक्टिस की हुई है, इसीलिए मैं आपको ये चीज़ें रिकमेंड करूंगा। AR पे भी मैंने टाइपिंग किया हुआ है, लेकिन AR थोड़ा रेलवे से अपर लेवल ही टाइपिंग देता है, थोड़ा हार्ड ही टाइपिंग देता है। तो इसके लिए आपको AR पे भी जा सकते हैं। AR पे आपको फ्री ऑफ कॉस्ट भी डेली बेसिस पे मिलता है, पर डे लाइव भी चलता है। तो आप AR पे भी टाइपिंग कर सकते हैं, लेकिन मैं रिकमेंड करूंगा RKC नवादा को भी, क्योंकि मैंने इस पे बहुत ज़्यादा वर्क किया हुआ है, मैंने बहुत ज़्यादा टाइपिंग इस पे की हुई है। तो दोस्तों, आज के टाइपिंग वीडियो में बस इतना ही। ये आप कोट्स पढ़ सकते हैं। सफलता केवल सोचने से नहीं, रोजाना की जाने वाली सही प्रैक्टिस से मिलती है। तो निश्चित रूप से आप अगर पर डे प्रैक्टिस करेंगे अपनी टाइपिंग की, तो एक दिन आप भी टाइपिंग को क्वालिफाई कर ले जाएंगे। अगर आपको यह जानकारी अच्छी लगी हो, मददगार लगी हो, तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। और कमेंट करिएगा दोस्तों कि कैसा आपको यह वीडियो लगा, और आपकी अगर कोई क्वेरी भी होगी आप उसको भी कमेंट में करिएगा, मैं निश्चित रूप से उस पर रिप्लाई करने की कोशिश करूंगा। ओके दोस्तों, थैंक यू।